हाय फ्रेंड्स, ये मेरा नया वीडियो फ्रॉम अमेजिंग वीडियो बाय गौतम खुराना। जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरे हाथ में एक फिजेट स्पिनर है और ये घुमाते घुमाते, जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं भी इसका बहुत फ़ैन हो चुका हूँ। लेकिन मैं आपको इसके बारे में कुछ बातें बताना चाहूँगा कि आपकी सेहत के लिए ठीक नहीं है। सेहत मतलब आपकी फ़िज़िकल हेल्थ के लिए ठीक नहीं है। और ये जो बियरिंग होते हैं, टाइम के साथ ढीले होते जाते हैं, जिसकी वजह से आपको गिर गिरा के आँखों में भी लग सकते हैं, जिसकी वजह से आप अंधे भी हो सकते हैं। और ये इंश्योरेंस काफ़ी सारे यूट्यूब पर अपलोडेड हैं, आप देख सकते हैं, सर्च कर सकते हैं। मैं तो मना करूँगा कि